Hello everyone, I am Natasha. Today I would like to share with you letter C sound. लेटर सी यानी सर्कस में हम सी को स साउंड से करते हैं और करिकुलम में हम उसको क साउंड करते हैं. तो वाई, तो हमें इक्वेशन होगा कि लेटर सी का साउंड स भी है क्यों है और क भी क्यों है. ओके, आई विल एक्सप्लेन विथ यू. लेटर सी हैज टू डिफरेंट साउंड्स, सॉफ्ट सी साउंड एंड हार्ड सी साउंड्स. सी के पीछे जब ई, आई एंड वाई होता है तब हम उसका साउंड स करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, स एल एस एल, स ई टी सी टी, आई सी. हार्ड सी साउंड जब सी के पीछे ए, ओ एंड यू होता है तब हम उसका साउंड क करते हैं. क एट अ कैट, क ऑन अ कॉन, क अट अ कट. I think now you can understand, dear friends. Now you can guess C-Y-C-L-E. It's a K sound, yes, S sound. You can write in your comment box. Thank you.